जा रहे हैं मंदिर जो कि हमारे दोस्त के घर में है। तो मैं रखा हूँ पानी, मम्मी आगे चल रहे हैं। हमारा पूजा हो चुका है तो अब हम जा रहे हैं घर की ओर। मैं एक उनको छोड़ने आया था जो कि मेरे पापा के मित्र थे बचपन के। मैं उन्हें छोड़ने आया था, उन्हें हम फाइनली छोड़ चुके हैं। हम चलते हैं अपने घर की ओर।